ये वही कैट थी जो हमेशा इस डॉग का खाना चुरा लेती थी और दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन चुके थे। लेकिन एक दिन तेज तूफान ने सब कुछ बदल दिया। बारिश के बीच वो छोटी सी कैट पानी के तेज बहाव में फंस गई और उससे बचाने वाला कोई नहीं था। डॉग ने यूज देखा और एक पाल के लिए रुक गया। उससे पुरानी बातें याद थीं, दर्द भी याद था, पर उसने नफरत नहीं दया चुनी। अपनी जान की परवाह किए बिना वो पानी में कूद गया। मुश्किल से लड़ते हुए उसने अपने एनिमी को बचा लिया। उस दिन दुश्मनी खत्म हो गई और शुरू हुई एक नई दोस्ती, क्योंकि असली हीरो बदला नहीं लेता, मदद करता है।